आंदोलन चालू है मुस्लिम समाज के लिए जो पाँच टक्के शिक्षण और नौकरी में इसके पहले की 2014 में जो सरकार ने दी थी, थी उसके ऊपर ये जातिवादी सरकार ने एस्टे लाया है हाईकोर्ट ने फिर भी उनको बोला है देने के लिए फिर भी ये सरकार ने उस पर सहगति लाई तो हमारी यही मांगनी है आने वाले अभी अधिवेशन चालू है उसमें हमने पूरे जो भी विरोधी पक्ष नेता सबको दिया है कि लेटर सबको हमने हमारे संगठन की तरफ से दिया है कि बाबा हमारे को सहगति जो आरक्षण के ऊपर किया उठाना चाहिए और हमारे बच्चे लोगों को मुसलमान के समाज के जो बच्चे हैं आज तुम देखो कभी भी गैरिज में वही दिखेंगे आपको रिक्शे चला रहे वही दिखेंगे स्क्रैप में वही दिखेंगे अरे हमारे बच्चे पढ़ेंगे तो वो डॉक्टर इंजीनियर डी सी बनेंगे इसके लिए हमारे आने के वाले पीढ़ी के लिए हम लोग इतने लड़ रहे हैं हर समाज आरक्षण मांग रहे हैं हम सबको पार्टी में दे रहे कि बाबा उनको भी दो पर हमारे समाज का जो आज हमारी भी हिस्सेदारी बढ़ी है इसमें देश आजाद में देखो हमारे सब लोग अल्पसंख्यक आरक्षणा बाबत रफिकबाईने जे उपोषण सुरू क के केलेले आहे त्यासाठी महाविकास समितीच्या वतीने आम्ही जाहीर पाठिंबा देण्यासाठी या ठिकाणी आलो आणि हे योग्य आहे की प्रत्येक समाजाला आरक्षण मिळालं पाहिजे आरक्षण हा अधिकार आहे मूलभूत अधिकार आहे आणि या मूलभूत अधिकारासाठी मुस्लिम समाजाला जे पाच टक्के आरक्षण देण्यासाठी सुप्रीम कोर्टच्या जे आदेश आहे त्याचे अंमलबजावणी महाराष्ट्रात देखील व्हावी यासाठी आज महाविकास समितीच्या वतीने आम्ही रफिकबाई यांनी पुकारलेले या, पुकार या उपोषणाला पाठिंबा देत आहोत आणि असंच सर्व समाजाला देखील मिळावं आणि मुस्लिम समाजाला देखील मिळावं हेच मी सरकारकडं मागणी करत आहे थांबतो जय हिंद जय जै महाराष्ट्र असलाम आ, मेरा ये मानना है की आरक्षण का जो मांग है हमारी वो हमारी पूरी होनी चाहिए जिस तरह से आज रफीक भाई बैठे हैं उसी तरह से हमारे वरिष्ठ भी बैठे हैं जैसे हमारे सलीम सारंग साहब है उन्होंने भी इस मुद्दे को बहुत जोर शोर से उठाया है उसके बाद में पिंपरी चिंचवड़ में जो बहुत बड़े पैमाने पर जिन्होंने मुद्दा लिया है वह है अपने रफीक भाई और इन हर समाज इसको आरक्षण को पार्टी में देगा हमारा जो समिति है महाविकास समिति उसके तरफ से हमने ये पार्टी में दिया है और इन आगे भी सुप्रिया हो बडे नेता हो उनके पास भी हम ये रफी भाई की जो मांग है, हम ये रखने की पूरी कोशिश करेगे पाच टक्के त्यांनी आज आम्हाला पाठिंबा दिलेला आहे त्यांचा मनापासून आभार मानतोय आणि त्या अर्थच आमच्या पाठीशी राहत सर आम्हाला लवकरच आरक्षण भेटून तुमच्यासारखे आमच्या मजबूत मागा ज्येष्ठ असते तर हे नक्की आमचं जे होईल एवढं बोलून आपल्याला धन्यवाद देतो सर